अलवर के जिला अस्पताल की हालत अब जर्जर होती जा रही है। मानसून की पहली 2 बारिश के बाद इस अस्पताल से संबंधित गीतानंद शिशु चिकित्सालय की छत का प्लास्टर गिर गया था। उसकी वजह से कुछ लोगों को चोटें आई थी। वहीं अब जिला अस्पताल भवन में भी इसी तरह की आशंका बनी हुई है। सामान्य चिकित्सालय के महिला और पुरुष सर्जिकल वार्ड में बीचों बीच बनी गैलरी में पानी भरा हुआ है, साथ ही छत से पानी टपक रहा है। इसके अलावा पास में हाई टेंशन लाइन है एवं करंट की आशंका भी बनी हुई है। जिला कलेक्टर ने कुछ दिन पहले मेडिकल रिलीफ सोसाइटी की बैठक में जिला अस्पताल में आवश्यक मरम्मत के निर्देश दिए थे, लेकिन इसका भी नतीजा नहीं निकल पाया है।